Hi guys, I am Samiksha and I work as a freelancer nail technician. आज मुझे ब्राइड के नेल्स करना है तो चलते हैं। ब्राइड को कैटाई करवाना था विद जेल एक्सटेंशन। तो कलर सिलेक्ट करवाने के बाद नेल प्रेप किया, देन एक्सटेंशन किए, देन थोड़ा रेस्ट लिया, चाय पी, देन अगेन नेल पेंट लगाया, कैटाई की। देन मेरे हस्बैंड मुझे पिक करने आ गए थे। ऑलमोस्ट 3 आवर्स लगे एंड दैट्स इट फॉर टुडे। बाय, थैंक यू।